ये देखें जी, नाम क्या है? तेरी भैन दा कुसा ये बुलवा रहा हूं मैं, शराब पी हुई। दी बुद्धि ਉਹਨਾਂ ਦੀ आईजी पंजाब साहब, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਭੈਣ ਦੀ ਛੋਲੀ ਆਈ ਜੀ ਦੀ आईजी पंजाब, ਤੇਰੀ ਵੀ ਭੈਣ ਦਾ ਫੁੱਦਾ ਤੇਰੇ ਆਈ ਜੀ ਦੀ पंजाब साहब सुन रहे हैं। और आईजी पंजाब साहब, आपको इस बंदे ने लाइव गालियां दी हैं। आप हमारे मुहाफिज हैं, हमारे सर का ताज हैं, लेकिन इस मुहाफिज ने, इस पुलिस एहलकार ने लाइव जो है गालियां दी हैं और हम पे थप्पड़ों की बारिश की है इस बंदे ने। क्या नाम? ਉਹ ਤੇਰੀ CPO साहब, ਸੀਸੀਪੀਓ ਦੀ ਵੀ ਭੈਣ ਦਾ ਫੁੱਦਾ CPO साहब, ਉਹ ਤੇਰੇ ਸੀਸੀਪੀਓ ਦੀ ਭੈਣ ਦੀ ਕੁਸ आपकी नेम प्लेट ਨਹੀਂ ਗਈ ਨੇ ਪਲੇਟ ਜਾ आपकी नेम प्लेट भी नहीं है। ਨਹੀਂ ਗਈ ਜਿਹੜਾ ਨੰਬਰ ਪਲੇਟ ਕੋਟਲਾ ਨਹੀਂ ਹੈ वन भाई पे कॉल कर बुलवा। ਕਿਦਾ ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਭੈਣ ਦਾ ਫੁੱਦਾ ਜਨਾਬ ये गाड़ी चोरी की है। ਭੈਣ ਨੂੰ ਜਮਾਂਗਾ ਤੇ नंबर प्लेट भी, ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਦੀ ਫੁੱਦੀ ਹੈ इसकी नंबर प्लेट भी नहीं। ਤੇਰੀ ਭੈਣ ਦਾ पुलिस वालों को वन भाई पे कॉल करके बुलवा। ਤੇਰੀ ਭੈਣ ਦੀ इसका इसकी नंबर प्लेट भी नहीं है नाज़रीन। और ये बंदा जो है सर, रोके शाहिद ਮੈਂ साहब, ਭੈਣ ਦੇ शाहिद साहब रोके इसको रोके। शाहिद साहब, ये आपके सामने लाइव जो है गालियां दे रहा है, ਭੈਣ ਦੀ ये लाइव दे रहा है, गालियां दे रहा है नाज़रीन। ये देखें आप, ये बंदा यहाँ पर गालियां दे रहा है। और आईजी पंजाब साहब, आपको इस बंदे ने, ਜੀ ਦੀ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਭੈਣ इसको छोड़ दो, इसको छोड़ दो, इसको छोड़ो। ये देखिए नाज़रीन, ये देखिए नाज़रीन, ये देखिए नाज़रीन, ये देखिए यार, साइड दो, इसको छोड़ दे नाज़रीन। ये देखें कि ये बंदा जो है, पूरी टीम को कॉल करो। ਕੌਣ ਮਾਂ ਦੀ ਫੁੱਦੀ ਤੁਹਾਡੇ ਸਰ ਕੇ ਟੀਮਾਂ ਦੀ आपने आईजी पंजाब साहब को गालियां दी हैं, ਭੈਣ ਦਾ ਫੁੱਦਾ शाह साहब इस पे कार्रवाई नहीं कर रहे आप। ਆਪ करते हैं एक बंदा ये वायलेशन कर रहा है, ऊपर से गालियां दे रहा है। इस बंदे ने गालियां भी दी हैं और हम पे हमला भी किया है, तशद्दुद भी किया है इस बंदे ने। नंबर प्लेट भी नहीं है इसकी और हेलमेट भी नहीं है और ये गालियां दे रहा है। वो तो रिकॉर्ड मेरी बात सुने, अगर उसने वायलेशन की है वो हमारे